असलकुम वरम वक् आऊद बशतम मैं पना मांगता हूँ अल्लाह की शैतान बजम की वजह से बसम रहीम अल्लाह के नाम के साथ जो नहत मेहरबान रहम करने वाला है मौजू है क़र्न क्या कहता है हर्ब अरबी का लफ्ज़ हर्ब जिसके मायने जंग जंग के बारे में क्या कहता है क़ुर हमारे माशरे में बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं जो अरबी में एज इट इज़ रखे जाते हैं तो मैं चंद अल्फाज अरबी के आपको उसके उर्दू तर्जुमा बताऊंगा जैसे हर्ब है इसके मायने जंग है जबकि हम माशरे में समझते हैं शायद जिहाद वो शायद जंग है माशे में ये मुरवजा मशहूर किया हुआ है तो चंद अरबी के अलफा में एक हराब जंग इसके मान जंग जिहाद मायने जद्दोजहद करना इस्लाम सलामती हासिल करना जिसके मायने आमतौर तो पे आप देखिए दुनिया में नहीं करते इस्लाम के मायने सलामती पीस इंग्लिश में मुस्लिम मतलब सबमिटर सर तस्लीम ख़म करना सबमिट करना ये मुस्लिम के मायने, ये वो अल्फाज हैं जिनको आप गौर से अपने जहन नशीन कर लें तर्जुम है अभी इसका साथ, साथ क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है लेक्चर को समझने के लिए ये अल्फाज आमतौर पे अरबी में रख जाता है मुस्लिम मुस्लिम से अब आप एक समझ रहे कोई लेबल है इस्लाम भी कोई एक लेबल है इस्लाम के माने पीस सलामती मुस्लिम लेबल नहीं सबमेटर जिहाद जद्दोजहद करना स्ट्रगल करना स्ट्राइव करना हर वॉर तो ये सारे अल्फाज इसलिए मैंने बताया क्योंकि ये इसके जब मायने आपके साथ होंगे आपकी लैंग्वेज में तो आप उसको समझ सकेंगे और एक लफ्ज़ है दीन दीन के माने फैसला हमारे माशरे में उसको अरबी में ही लफ्ज़ रख के दिन के मारे इस मायने इस तरह बता दी गए जैसे कि वो मज़ब है दीन के मायने होते हैं फैसला करना और फैसला जो अल्लाह ताला ने इस किताब में या जो हमारा नाम सुनते आ रहे हैं इस्लाम फैसला अल्लाह का यह है कि आप सलामती हासिल करें यह अल्लाह का एक फैसला है इन दीना इन द्लाम बेशक अल्लाह के नज़दीक दीन फैसला सलामती हासिल करना है पीस तो जब अल्लाह ने यह बयान कर दिया कि बेसिक फैसला सलामती हासिल करना है या सलामती पीस तो ये कैसे मुमकिन है कि वह आपको हर जंग का अलाउ करेगा जंग की परमिशन देकर आप जंग करें ये दोनों अपोजिट्स हैं पीस एंड वॉर आर टू अपोज़िट्स अल्लाह से जैसे कि अल्लाह कह रहा है इन दीन आ इंदाम बेशक अल्लाह के नज़दीक दीन फैसला ये है सलामती हासिल करें पीस पीस यानी दुनिया में आपको ओवरऑल वर्ल्ड के अंदर आपको पीस नज़र आएगा चंद हजरा हैं जो दुनिया में फसाद करते हैं जिसे फसाद कहा गया है या जंग करते हैं वो कौन लोग हैं और जंग की क्या कंडीशन हैं कि लोग जो जंग करते आ रहे हैं क्या ईमान वाले मुस्लिम अल्लाह के सरतम ख़म करदा अल्लाह के क्या अल्लाह ने हमको हुक्म दिया कि हम जंग करें यह है टॉपिक और या दुनिया में जंगें हमें नज़र आ रही हैं या हमेशा जंगें नजर आती आई हैं तो ये जंगों का क्या कॉन्सेप्ट है किताब अल्लाह ने किस तरह जंग को डिस्क्राइब किया जंगें तो हो रही हैं क्या अल्लाह ने इजाज़त दी है कि हम जंग करें अल्लाह की राह में जंग करें ये ये है टॉपिक लेकिन जंग भी हो रही है वार हो रही है वार्ज हो रही है, आज भी हो रही चाहे वह दहशतगर्द की नाम किसी भी नाम फेसिस नाम उसके डिफरेंट हैं लेकिन होते रहते होती रहती हैं जंगें इससे पहले कि मैं आयात बताऊँ आपको पुरानी आयत में एक दो बातें और बताना ज़रूरी समझता हूँ वो ये है कि माशरे में एक अमीरी और गरीबी का एक सिलसिला अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है कि आप देखिए हर स्टेटस का आदमी इस दुनिया में मौजूद है गरीब भी है एवरेज भी है अमीर तरीन है हर किस्म के स्टेटस क्लास के लोग एग्जिस्ट करते हैं वर्ल्ड वाइड मुस्लिम नॉन मुस्लिम टुगेदर अब उसके अंदर आप नोट करें अल्लाह ताला ने पैसे को जो बहुत पैसे वाले लोग हैं उनको अल्लाह ताला, ताला ने एक तरीक़ेकार बयान बनाया है कि उस पैसे में से जो उनको मुनाफा हो उस से कुछ शेर वो गरीबों को जो इस तरह के लोग हैं उनको आपके ज़रिए वो पैसे दिलवाना चाहता है जिसे सदका और ज़कूत कहते हैं हम तो वो पैसों को एक ऑर्गेनाइज वे में दुनिया में मुस्लिम वर्ल्ड सबमिटर्स जो हैं वो ऐसा काम करें ईमान वाले ऐसा काम करें कि वो पैसा जो है शेयर किया जाए लोगों के साथ जो गरीब हैं अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो एक डिसबैलेंस आ जाएगा अल्लाह ताला तो अपने तरीके से ले लेगा दैट्स नॉट अ बिग इशू फॉर अल्लाह बट एक सिस्टम बनाया अल्लाह ताला ने और आप देखिए जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनको भी पैसा उनके पास भी पैसा है तो वो तो अल्लाह की आयत पर अमल नहीं कर रहे हैं। तो उन्होंने अपने एक सिस्टम बनाया हुआ है चैरिटी का कि वो अल्लाह की आयत के मुताबिक नहीं लेकिन वो चैरिटीज़ कर रहे हैं लेकिन एज ए होल अगर आप देखेंगे कि दुनिया में जो पावरफुल कंट्रीज़ हैं या पावरफुल मुल्क हैं वो पूरी जंग ही इकनॉमिक पावर की है कि पैसे पर कंट्रोल करें पैसे से हर चीज़ ख़रीदो फरोख्त या चीज़ें या पावर वेपन्स जो चीज़ भी आप बनाएंगे वो पैसे से कंट्रोल किया जाता है लोगों की साइकी को तो इस पैसे का जो अन इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है वर्ल्ड के अंदर विद द डिफरेंट नेशनलिटीज़ जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है चाहे वो मुस्लिम वर्ल्ड है चाहे ईमान वाले हैं या नॉन मुस्लिम्स हैं वो कौन लोग हैं जो पैसे पे कंट्रोल करते हैं और जो क्योंकि वो पैसे पे कंट्रोल करते हैं उसकी वजह से जंगें होती हैं जिनकी जिनका हक समझ लें जिनके साथ जाती हो रही है तो फिर वो एक एक रेबेलेंस नेचर बनती है डेवलप करती है इंसानों में जिसकी वजह से जंगें होती हैं एक बेसिक बता रहा हूँ मैं बात जो आयात में आएंगी चीज़ें लिखी हुई आपको इसका एविडेंस आपको मिलेगा तो ये पैसे का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन इन द वर्ल्ड ज़्यादातर आप देखें जो सबसे ज़्यादातर माशे में कौन आपको पैसे वाले नजर आएंगे वर्ल्ड के अंदर किसके पास सबसे ज़्यादा पैसा है जूस यहूदी सेकेंडली ये है आपके मुस्लिम वर्ल्ड में अरब्स उनके पास भी बहुत पैसा है वैसे तो ओवरऑल है लेकिन ये दो लोग जो हैं इनके पास बहुत ज़्यादा है और ये डिक्टेट कर रहे हैं टर्म्स एंड कंडीशंस किस तरह करते हैं किस तरह होता है वो सब देखना है ये तो आपको मैंने आपने आपकी स्टडी है दुनिया के अंदर वर्ल्ड के अंदर इनके पास पैसा है और फिर ये अपने सिस्टम उन्होंने डेवलप पैसे किए हैं जिसकी वजह से वो कंट्रोल करें तो ये रूट कॉज है इस वक्त बजहिर भी आप देखें जंग का भी यही बनेगा लेकिन हमें ये आयात में भी वेरिफिकेशन होनी चाहिए जो मैंने बयान किया ये तो मैंने इसलिए आपको एक प्री रिक्वेजिड बताया कि दुनिया के अंदर जो वॉर्स हो रही हैं जंगे हो रही हैं उसके अंदर कौन लोग मुलवज हैं कौन लोग जो हैं ये जंगों में इनिशिएटिव ले रहे हैं या कौन लोग हैं तो ये बेसिक आपको मैंने जो बताना था तो अब आप देखिए देखिए इसी इसी कड़ी के अंदर सूरत तोबा है उसकी थर्टी फोर आयत यादीन आ आमनू إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم أي ولوجو إيمان لا بشك أحبار أحبار عربي كمان عالم فاضل और रोहबान दहशत गर्द की अक्सरियत लोगों का माल ज़रूर बादल के साथ खा जाते हैं और अल्लाह के रास्ते के बारे में मुखालफत करते हैं और वो लोग सोने और चांदी का जखीरा करते हैं यानी मुस्तबिल के लिए खाना पैसा वगैरह एहतियात से रोक लेते हैं और वो अल्लाह की राह में उसको खर्च नहीं करते बस उनको दर्दनाक अजाब की बशारत दे दे माल का आपको नजर आया कि ईमान वालों को अल्लाह खिताब कर रहा है एजुकेट कर रहा है अल्लाह ईमान वालों को जो ईमान लाते हैं आयात पर कि बेशक ईमान वालों से अल्लाह कह रहा है कसरत से मेजॉरिटी इन न मिन अल अहबार अहबार कौन है स्कॉलर्स, आलम फाजिल और रोहबान कौन है दहशतगर्द टेररिस्ट यानी वो लोग जो दे, अपने दहशत से लोगों का माल बातिल तरीके से खा जाते हैं बाई फॉल्स तो अब आप ये देखिए कि हमारे दो दो लोग ग्रुप्स हैं चाहे वो नॉन मुस्लिम्स हो या मुस्लिम्स हो अल्लाह के ये एक ओवरऑल अल्लाह ताला ने बात की है विद इन द सोसाइटी लेबल मुस्लिम्स हो या नॉन नॉन मुस्लिम्स हो लेकिन अहबार ऑफ नॉट ईमान ईमान वाले मतलब जनरल बात हो रही है जितने दुनिया में हर मजहब के स्कॉलर्स आलिम फाजिल हो गए और दहशतगर्द तो उस वह लोग जो हैं वो दहशत में दहशत दिला के लोगों का माल खा रहे हैं और इस्काल बड़े लिखे लोग वो आपको क्या पढ़ा रहे हैं क्या कर रहे हैं उससे वो माल खा रहे हैं तो माल जो है माल पे कंट्रोल जो है वो ईमान वालों को अल्लाह ने खिताब करके ये बयान किया कि दो किस्म के लोग हैं दुनिया में जो कि पढ़े लिखे स्कॉलर्स हैं हम हर आलिम फाजिल को नहीं करें लेकिन जनरल टर्म्स में अल्लाह ताला ने अल्ल पर अखबार का लफ्ज़ इस्तेमाल करके नॉन मुस्लिम्स का एंड विद इन हर जगह जो ऐसे लोग हैं जो ऐसा कर रहे हैं और रोबान दहशतगर्द ये दो जो है माल खा रहे हैं और अल्लाह की राह से रोकते हैं ये लोग वह सदून है एंड सभी दूसरा काम क्या कर रहे हैं कि जो अल्लाह की राह है उसकी स्ट्रॉन्ग अपोजिशन के अल्लाह के नाम को इस्लाम के नाम को मतलब बदनाम किया जाए बदनाम हो जाए मुस्लिम वर्ल्ड और इस्लाम मिलाइन करते हैं तो रोक रहे हैं अपोजिशन कर रहे हैं बाई एजुकेशन जूटी जो ऐसी स्कॉलर हैं ऐसे स्कॉलर्स हैं वो ऐसी बातें कर रहे हैं जिसकी वजह से मलाइन हो इस्लाम अल्लाह का दीन अल्लाह की रास्ते से रोकना और दूसरे जो हैं अनसबी माल खा जाते हैं और वल्ला दीन है अच्छा और सोना चांदी जो है सोना और चांदी का जखीरा रखते हैं अपने पास जमा करते जाते हैं सोना और चांदी दूसरे जो है भूखे मर रहे हैं दिखा भी रहे हैं मुख्तु मुल्कों में कह रहा है आप देख सकते हैं हजारों मगर जिन लोग के पास है वो जमा है उसको खर्च ही कर रहे हैं तीसरी ये कि वो अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते चार कंडीशन हैं कि बातिल तरीके से लोगों माल खा जाते हैं अल्लाह की राह से अपोजिशन करते हैं स्ट्रॉग ऑपोजिशन करते हैं अल्लाह के अल्लाह का दीन इस्लाम फ़ैसला सलामती पीस को डिस्टर्ब करना चाहते हैं और जोने और चांदी का ज़खीरा कर लेते हैं और अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते ये इसके क्या होगा कि पैसे का डिसबैलेंस होगा जिसकी वजह से रिटेलिएशन आएगा तो ये तो आपको एक बात पता चल गई